बॉलीवुड इंडस्ट्री में ऐसे कई सारे अभिनेता हैं जो अपनी पत्नियों पर प्राउड फील करते हैं क्योंकि उनकी पत्नी आज अच्छा काम कर रही हैं, जिनके साथ साथ इनका भी नाम खूब हो रहा है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि वहीं बड़े पर्दे के टॉप 5 अभिनेता अपनी पत्नियों से जलते हैं और उनकी बड़ाई होते हुए नहीं देख सकते हैं? पर वो क्यों, किस लिए और कौन कौन से वो अभिनेता, चलिए आपको इनसे मिलवाते हैं। नंबर 1, अक्षय कुमार। बॉलीवुड के सुपरस्टार होने के बावजूद भी अभिनेता अक्षय कुमार अपनी खूबसूरत वाइफ ट्विंकल खन्ना से जलते हैं क्योंकि वो इनसे ज्यादा इंटेलिजेंट है, जो किसी भी प्रॉब्लम का सलूशन एक झटके में निकाल देती है, जिस वजह से हर कोई इनका गुणगान ज्यादा करता है और इनके कंपैरिजन में इनकी वाइफ की तारीफ हर जगह होती है, जो कि इन्हें रास नहीं आती है। नंबर 2, संजय दत्त। मुन्ना भाई के नाम से मशहूर अभिनेता संजय दत्त, जिनसे सभी जलते हैं, वहीं खुद अपनी वाइफ मान्यता दत्त के लिए जेलस फील करते हैं क्योंकि वो इनका खूब जेब खर्च करवाती हैं, साथ ही बात बात पर सबके सामने इनकी टांग खींचती रहती हैं, इसलिए ये उनसे गुस्सा होने के साथ साथ जलती भी हैं। नंबर 3, आमिर खान। यूं तो आज अभिनेता आमिर खान का अपनी दोनों पत्नियों रीना दत्त और किरण राव से कोई लेना देना नहीं है, जिनसे इनका तलाक हो चुका है, पर फिर भी ये उनसे इसलिए जलते हैं क्योंकि उनकी वजह से इन्हें चीटर का टैग मिला है। जी हाँ, इनकी पत्नियों ने अपनी शादी ईमानदारी से निभाई है, वहीं इन्होंने उन्हें धोखा देकर छोड़ दिया है, जिसके चलते लोग इनकी पत्नियों का सही और इन्हें गलत मानते हैं। नंबर 4, सैफ अली खान। वही नवाब सैफ अली खान अपनी वाइफ करीना कपूर से सिर्फ इसलिए चलते हैं क्योंकि इनसे ज्यादा बॉलीवुड में उनका नाम है, जिनकी डिमांड और क्रेज लोगों में दिखाई देता है, इस वजह से ये अपनी वाइफ से जेलस फील करते हैं। नंबर 5, राज कुंद्रा। बिजनेसमैन राज कुंद्रा आज अपने काले कारनामों के चलते हर जगह बदनाम है, तो वही इनकी खूबसूरत फिट वाइफ शिल्पा शेट्टी का बहुत बड़ा नाम है, जिनकी पॉपुलैरिटी बहुत ज्यादा है, जिनके पीछे लाखों लड़के मरते हैं, इसलिए ये अपनी वाइफ से बहुत जलते हैं। तो दोस्तों, क्या इन अभिनेताओं का अपनी पत्नियों से जलना जायज है? आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही से दमदार खबरों को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।